बचपन में वेरी गुड मिलता था ना तो स्कूल से आदमी तेजी से दौड़ के आता था, बस्ता फेंक के कॉपी निकाल के पन्ना पलट के सबसे पहले मम्मी पापा कहते थे देखिए हमको वेरी गुड मिला। हम लोग को गुड मिलता था ना अगवा भी बना देते थे। कूड़े के भाव बिक गए सब किताब कॉपी, जिसपे वेरी गुड देख के कभी आदमी इतराता था। जीवन में सबसे कीमती समय था बचपना, जहाँ दोपहर के बाद शाम हुआ करती थी, अब तो सीधे रात होता है। बड़ा उटपटांग चीज होता। अभी आप लोग अपनी जिंदगी के नाम अभी जिंदगी के सबसे गोल्डन पीरियड में जी रहे हैं, बट इसमें क्या ना कि स्ट्रेस है। आप गोल्डन पीरियड में भी जी रहे हैं और गोल्डन स्ट्रेस में भी जी रहे हैं। बहुत टफ समय है यहाँ पे। जब जॉब हो जाएगा तो सब अपने अपने जगह चले जाएंगे और उस समय सब एक दूसरे से वादा करेंगे, मिलते रहेंगे, टच में रहेंगे लोग, ये है। बट उसके बाद जिंदगी आपको कभी मोहलत नहीं देती है।